कमिबो सुखिला काश कौन कले एही समस्या रु मिलिबो मुक्ति काहेकि हुए सुखिला काश बेले बेले दीर्घ दिन धरी काश लागी रही थाए औषध सेवन द्वारा मध्य एही काश कमे नाही तुमे समस्ते केबे ना केबे कफ बिना काश अनुभव करिथिबो किंतु आपण कोन जानती जे सुखिला काश किपरि हुए अनेक कारण पई सुखिला काश हुए किछि क्षेत्र रे सुखिला काशर कोनोसी निर्दिष्ट कारण न थाए कारण जहा हेउना काहेकि एक लगातार सुखिला काश आपणको दैनंदिन जीवन को गुरुतर भावरे प्रभावित करि पारे विशेष करी जदि एहा राति रे आरंभ हुए सुखिला काश केते दिन पर्यंत रही थाए जदि सुखिला काश भूताणु संक्रमण जोगु हुए तेबे एहा 8 सप्ताह पर्यंत रही पारे तेणु सुखिला काश को दीर्घकालीन बोली विवेचना करा जाए कारण एहा वयस्कंक मध्यरे 8 सप्ताह एवं छोट पिलांक मध्यरे 4 सप्ताह पर्यंत रही पारे अधिक समय धरी काशिबा फुसफुस कर्कट भली मारात्मक रोगर लक्षण होई पारे साधारणतः राति रे सुखिला काश अधिक कष्ट दिए एवं केतक समय रे सुखिला काश सिरप मध्य एहाको नियंत्रण करिवारे विफल हुए एपरी परिस्थिति रे आपण घरोई उपचार सहाय्य रे एथिरु मुक्ति पाई परिबे आसंतु जानिबा एहार उपचार वयस्क एवं 1 वर्ष एवं ताठारु अधिक वयस्क पिलामानक पई महु व्यवहार करिबा द्वारा सुखिला काशरु मुक्ति मिली परिबो प्रकृत रे महु रे एंटीबैक्टीरिया गुण अछि जहा ज्वलन कमाइबो एवं गळा रे आराम देबारे सहाय्य करि पारे आपण दिन को अनेक थर 1 चमच महु सेवन करि परिबे आपण एहाकू चा किबा गरम पानी रे मिसाई पी परिबे अदारे एंटी माइक्रोबियल गुण अछि एपरी परिस्थिति रे एहा सुखिला काशरु मुक्ति देबारे सहाय्य करि परिबो गोटिए छोट अदा खंड नियंतु ता उपरे चिमुटाए लूण छिंचंतु किंबा महु लगाई दांत तळे चापी दियंतु एही परी भाबरे अदा रस को धीरे धीरे पाटी रे प्रवेश करिबाकू दियंतु प्राय 5-7 मिनिट रखिबा परे धोई दियंतु सेहीपरी घिओरे एंटीबैक्टीरियल एवं एंटी इन्फ्लामेटरी गुण मिलिथाए एहा गळा को नरम रखिबारे काम करे जदि आपण घिओ सहित कला गोलमरीच पाउडर मिसाई खाइबे तेबे आपण सुखिला काशरु बहुत आराम पाई परिबे लूण पानी रे कुली करिबा द्वारा सुखिला काश जोगु हेउतिबा समस्या कम हेबो लूण पानी मुह एवं गळा रे थिबा जीवाणु को मारिबारे मध्य सहाय्य करे ब्यूरो रिपोर्ट डेटलाइन ओडिशा।